जरा इस पुरानी पुलिस कार को देखो। सालों से यह मैदान में ऐसे ही खड़ी थी। इस पर जंग लग चुकी थी और चारों तरफ घास उगाई थी। लगता था जैसे यह कार अब कभी सड़क पर नहीं चलेगी। लेकिन कुछ लोगों ने फैसला किया कि इसे फिर से नया बनाया जाएगा। सबसे पहले इसके आसपास की घास और गंदगी को हटाया गया, फिर इसकी बॉडी को साफ किया गया और इंजन को ठीक किया गया। इसके बाद इसे नई चमचमाती पेंट दी गई। अब देखो वही पुरानी पुलिस कार फिर से बिल्कुल नई दिखाई दे रही है। अगर आप भी लक्ष्मी माता को पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय माता जी जरूर लिखें।